हेलो फ्रेंड्स, हाय, कैसे हैं आप लोग। मैं आइनोल आज आप लोगों के सामने फिर से नेटवर्क के बारे में, नेटवर्क बिज़नेस कैसे किया जाता है, नेटवर्क बिज़नेस एक्चुअल क्या है। तो मेरे पास एक अच्छा प्लान है, तो इसके लिए मैं सोचा आज आप लोगों के सामने वो लेके आऊँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किया, जैसे नीचे देखेंगे राइट साइड में लाल कलर का लिखा रहेगा, उसको क्लिक कीजिए, और बाजू में एक बेल रहेगा घंटी, उसको क्लिक कीजिए। उसको क्लिक करने से क्या होएगा, नेक्स्ट जो भी मैं वीडियो छोड़ूंगा तो वो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग ज़रूर लाइक कीजिए, अगर अच्छा ना लगे तो आप लोग इसको डिसलाइक कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो नेटवर्क के बारे में, यानी कि लाइफ के इसके ऊपर, लाइफ कैसे जीना चाहिए, अमीर कैसे बनना है, उसके ऊपर से मैंने 2-3 वीडियो ऑलरेडी छोड़ा हूँ। पॉइंट 1, 2, 3 करके आप लोग देखेंगे तो मिलेगा। तो ये जैसे लाइफ के ऊपर से आप लोगों के सामने मैंने इसलिए लेके आया हूँ, लाइफ में नेटवर्क बिज़नेस के ऊपर से मैंने ये पॉइंट इसलिए लाया हूँ क्योंकि नेटवर्क बिज़नेस मेरे को ऐसे लगा कि लाइफ में अदर्स बिज़नेस से काफ़ी बेस्ट बिज़नेस ये है कि नेटवर्क बिज़नेस। नेटवर्क बिज़नेस में क्या होता है, नेटवर्क बिज़नेस इतना मस्त है कि उसमें आपको टाइम भी मिलता है, प्लस मानी जो इनकम जो मिलता है, इनकम अनलिमिटेड मिलता है, इसका कोई लिमिटेड नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो नेटवर्क बिज़नेस पे एक्चुअल क्या है, नेटवर्क बिज़नेस आप करेंगे तो आपको काफ़ी सारे लोग देखिए बोलते हैं ऐसे कि नेटवर्क बिज़नेस करना वो हमारी बस की बात नहीं है, उसमें घूमेंगे कौन, हमारा पढ़ा लिखा एजुकेट नहीं हूँ, हम ये कर नहीं सकते हैं, हम तो वो कुछ समझते नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास टाइम नहीं है। देखिए दोस्तों, मेरा कहना क्या है, आप अगर नेटवर्क बिज़नेस करते हो, नेटवर्क बिज़नेस में क्या रहता है, एक मिनट रुकिए, सॉरी। तो नेटवर्क बिज़नेस ऐसे रहता है कि देखिए, नेटवर्क बिज़नेस के लिए मैं बोलता हूँ आप लोगों को कि कोई टाइमिंग का ज़रूरत नहीं है कि टाइम चाहिए। टाइम का ये नहीं है, आप जॉब कर रहे हो तो उसमें से भी आप टाइम निकाल सकते हो। जो फ्री टाइम रहता है, आप फेसबुक व्हाट्सअप में लगे रहते हो, यूट्यूब में ऐसे ही गाने वगैरह सुन के आप टाइम वेस्ट करते हो, तो इसी टाइम को आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो नेटवर्क बिज़नेस करने के लिए मैं आप लोगों को एक रिक्वेस्ट है कि जो भी कंपनी करेंगे, सही कंपनी देख के आप कीजिए, और उसमें सही दिल से काम कीजिए, तो आप लोग ज़रूर सक्सेसफुल होंगे। नेटवर्क बिज़नेस में क्या है, नेटवर्क बिज़नेस इतना मस्त बिज़नेस है जिसमें काफ़ी फ़ायदा है, और अपना नाम भी होता है, इज्जत भी मिलता है, साथ साथ पैसा भी मिलता है, किसी और के घर भी बसता है, तीनों चीज़ें मिलता है। तो नेटवर्क बिज़नेस पे आपको, जो अदर्स बिज़नेस पे आपको एक सर्कल रहता है, आपका एक सर्कल रहता है, उसी लोगों से आपको पहचान रहता है। नेटवर्क बिज़नेस ऐसे नहीं है। नेटवर्क बिज़नेस पे आप अगर बॉम्बे में बैठा है तो आपको दिल्ली में भी आपका फ्रेंड बन सकता है, आपका कर्नाटक में भी फ्रेंड बन सकता है, वेस्ट बंगाल में भी बन सकता है, एनी अदर्स इंडिया पे कहीं जगह से भी आपके साथ दोस्त आपके डाउनलाइन मिल सकता है। लेकिन आप अगर एक कुछ बिज़नेस खोल रहे हो, कुछ भी एक दुकान, कोई शॉप, कोई नौकरी, तो आपको वही रिलेटिव इंसान मिलेगा, अदरवाइज़ नहीं मिलेगा। तो नेटवर्क बिज़नेस करना है तो बहुत सारे सीनियर भी रहते हैं, बहुत सारे नए नए लोग ज्वाइनिंग भी होते हैं कि हमारा पहचान है, उसने दे दिया, तो 2-4 दिन बिज़नेस में जॉइंट हुए, तो उसके बाद वो बिज़नेस कुछ इनकम आया नहीं, ना वर्क किया तो कैसे इनकम आएगा, वर्क करते ही नहीं तो काम भी छोड़ देते हैं। तो इसको अगर आप जॉइंट होते हो तो आप उसको पूरी तरीके से उसको बिज़नेस करना है, बिज़नेस को समझना है, बिज़नेस को सीखना है, कैसे इसको आगे प्रमोशन करना है, वो चीज़ें सीखना ज़रूरी है। इसे सीखने के लिए मैं ये नहीं बोलता हूँ कि आप इसमें जाइए, जो मीटिंग वगैरह, सेमिनार, ये सब बात की बात है। आपको अगर ज़्यादा चाहिए एजुकेशन तो आप जा सकते हो, बाकी ज़रूरी नहीं है मीटिंग वगैरह, आप उसका गहराई से सुनिए। जैसे बिज़नेस प्लान रहता है, बिज़नेस प्लान को आप गहराई से उसको देखिए, उसको क्या है, कंपनी का डॉक्यूमेंट क्या है, कंपनी क्या चाहता है, कैसे लोगों को प्लान देना है, लोगों को झूठ नहीं बोलना है, सच बोलना है, ये होता है नेटवर्क बिज़नेस। और आप अगर अपलाइन हैं तो आपको ज़रूरी है आप डाउनलाइन को फॉलो करना है, डाउनलाइन को सही क्या चीज़ चाहिए उसको फोकस करना है उन लोगों के ऊपर, और उन लोग आपके ऊपर फोकस होना चाहिए। आप उन लोगों को हर चीज़ों की इन्फॉर्मेशन देना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए। और डाउनलाइन की काम क्या है, आप अपलाइन से हर चीज़ों को सीखना जरूरी है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों जैसे कि डाउनलाइन का क्या काम होता है, डाउनलाइन जैसे बहुत सारे लोग जॉइंट होते हैं, जॉइंट होने के बाद उन लोग
क्या सोचते हैं कि ऑफलाइन करेगा, मेरा जॉइनिंग करा के देगा, मेरा मीटिंग में बैठेगा, मेरा लोगों को लाऊंगा, वो प्लान देंगे। तो ऐसे नहीं होता है। मैं बोलता हूँ आप अपने ऊपर डिफेंस हुई है, ठीक है, ऑफलाइन का काम है, वो फ़र्ज़ निभाएगा, लेकिन वही हीरो बनेगा, आप तो जीरो ही रहोगे। फिर आपको सीखना है कैसे किया जाता है। आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो कोई बात नहीं, पढ़े लिखे होना ज़रूरी नहीं है। मैं बार बार यही चीज़ें बोल रहा हूँ, आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो कोई बात नहीं है। बगैर पढ़े लिखे भी लोग लाखों रुपया कमा सकते हैं। आप पढ़े लिखे होना कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। आप बिज़नेस को सीखिए, कैसे प्लान देता है, कैसे किया है, अपने बशे में दे सकते हो। आपको उदाहरण पे मैं बताऊं, एक कहावत बताता हूँ, इसके बीच में एक कहावत है। एक घर पे मैं गया था, एक लड़का था टीचर और उसका माँ था अनपढ़ जूने इसमें। तो बेटा हमेशा व्हाट्सअप में लगा रहता है, व्हाट्सअप में लगा रहता है, तो मोबाइल में ऐसे ट्यूं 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 करता है, टच मोबाइल है तो ऐसे ऐसे करता है। माँ बोलने लगा, ये क्या भगवान ने निकाला, आजकल सरकार ने निकाला कि इसमें ऐसे ऐसे करता है, तो ये क्या है, कोई तो मेरे को समझा ये क्या होता है। तो बोला, बेटा ने उठ के बोला, माँ तू समझेगा नहीं। तो उसी टाइम एक आदमी ने, यानी कि मैं ही था, तो मैंने बोला कि देखिए अम्मा जी, ये क्या है, ये ऐसे मोबाइल निकला जिसमें यहाँ पे बैठ के सामने, जैसे पहले ज़माने में आप लोग चिट्ठियाँ वगैरह भेजते थे, सेम उसी तरीक़े से ये ऐसे लिख के भेजते प्लस फ़ोटो में आते, वैसे उनके भाषा में मैंने समझा। बोलता अच्छा अभी समझा, इसीलिए आजकल के जवान लड़के लड़की इसी में पढ़ा रहता है। तो इस तरीक़े का रहता है, जैसे सामने वाला रहता है, जैसे आप रहे, आपका जितना एजुकेट है उस तरीक़े से सामने वाले को समझा सकते हो। कोई इंग्लिश में लिख के समझाते, कोई हिंदी में लिख के समझाते, कोई बंगाली में लिख के समझाते, कोई उर्दू में लिख के सिखाते, कोई और बहुत सारे भाषा में लिख के समझाते सामने वाले। किसी को कुछ नहीं आता है, वो हाथी का अंडा बना के समझाता है, गोल गोल अंडे के जैसे बना के प्लान देता है। समझाने वाले को कैसे आप अपने तरफ समझ सकता है वो, और आप कैसे समझा सकते हो, उसके ऊपर डिफरेंस है। अभी रही बात कंप्यूटर में आप कैसे ज्वाइनिंग करेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। कंप्यूटर चलाना भी इतना गलत नहीं है। आप अपने भाषा में गूगल में बोलेंगे तो गूगल और ऑटोमेटिक आपका सारी चीज़ों की सॉल्व कर देता है। वो भी आहिस्ते आहिस्ते सीख लेंगे, सीखने का प्रयत्न रखेंगे दिल में तो ऑटोमेटिक सीख जाएंगे। तो ये चीज़ें सीखना ज़रूरी है। आप खुद प्लान दीजिए, आप खुद कैसे ज्वाइनिंग करते हो, सारी चीज़ें सीखिए। फिर भी आपको 2-4 महीना 1 साल आपको ज्वाइनिंग करने के लिए दिक्कत होता है, आप कैसे ज्वाइनिंग करना है। आप लोगों को लाइए, प्लान दीजिए, पूरा ओके हो गया, डॉक्यूमेंट लीजिए। लेने के बाद आप सीनियर के पास जाइए, बाजू में बैठ के बोलिए सर कैसे ज्वाइनिंग करते हैं मेरे को दिखाइए। तो कल के दिन ऐसे हो, सीनियर बिजनेस ये करे ना करे उससे कोई लेना देना नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये मेरा लाइफ का एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। मैंने ऑलरेडी ऐसा ही किया। मेरे सीनियर से आप पूछेंगे तो मेरे सीनियर के साथ मैंने आज तक हम लोग जितना भी नेटवर्किंग किया हूँ, सीनियर से हर चीज़ों की जानकारी लिया हूँ। कोई चीज़ बाजू में बैठ के दिखाऊँ, कोई वो देते हुए बाजू में बैठा हूँ, कैसे प्लान दे रहे, कैसे किया, ये सब सीखे। ये सीखना ज़रूरी है, पॉइंट योर नोट। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं, आदमी को लाए, बाजू में बैठा दिया, सर प्लान दीजिए मैं आता हूँ 2 मिनट के, तो खुद अपना उसमें लगा रहता है। जैसे उसको बाजू में बैठा दिया, वो प्लान दे रहे, ये अपना फ़ोन पे लगे रहे, मुन्ना भाई अपने फ़ोन पे लगे रहे, या तो बाहर जाके किधर और घूम रहे, या तो सर इनको प्लान दीजिए, वो चला गया। वो सामने वाला आदमी के ऊपर क्या असर जाता है, वो बोलता है मेरे बलि का बकरा तो मेरे को बना दिया, खुद चला गए। तो ऐसे नहीं होता है दोस्तों। बिज़नेस अगर आप सीखना है तो आप बाजू में बैठ के, जैसे वो बता रहा है, जैसे कि आप भी नए हैं, पहली बार सुन रहे हो, उस तरीके से आपको बैठना है। आप कुछ सवाल जवाब नहीं करना है, आपको सुनना है। उस आदमी जाने के बाद आपको कोई कन्फ्यूजन है तो वो चीज़ें आप पूछ के सुन सकते हो। सर आपका जो भी सीनियर है उनसे सलाह ले सकते हो कैसे होता है। तो ये ज़रूरी है। अब प्लस पॉइंट आपको डायरी से नोट करके रखना है। नेटवर्किंग बिजनेस करना कैसे है, इस तरीके से आप चलेंगे सिस्टमेटिक, तो आपको उस लाइफ में सेटल होंगे। पहला नंबर, आज से आप लोग ये कीजिए कि आप अगर आज से नेटवर्किंग बिजनेस कर रहे हो तो पहला नंबर आप एक पर्सनल आपका डायरी होना चाहिए। उसमें आपके भाषा में, जो भाषा में आप लिख सकते हो, उसमें आपका फ्रेंड सर्कल का लिस्ट बनाइए। कितने लोगों से मिलना है, कौन कौन मेरा दोस्त है, किस तारीख से मिलना है, कब मिलना है, सारी टाइमिंग के साथ आप एक लिस्ट बनाइए। आपको जैसे जॉब से छुटकारा मिले, बिज़नेस से छुटकारा मिले, आपको जैसे टाइम मिले उस टाइम से उनको जाके कैसे मिलना है, उसको इम्प्रेस करना है। ये चीज़ें ये
आपको फॉलो करना पड़ेगा, हर फॉलो आपका रूटीन बनाना पड़ेगा। उसके बाद जैसे जैसे मिला, कब कौन ज्वाइन हुआ, ये सारी चीज़ें आपको रिकॉर्ड रखना है। और हर चीज़ों, हर कंपनी का हर इन्फॉर्मेशन का आपके पास इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। सामने से आपका डाउनलाइन ने बोला सर आज क्या हुआ, नेट नहीं चल रहा है, क्यों नहीं चल रहा है, आप बोलेंगे रुको मैं सीनियर से पूछ के बताता हूँ, नहीं होगा सर जी, आपको उसका अपडेट होना चाहिए। और मेरा एक एक्सपीरियंस था, लेकिन वो एक्सपीरियंस आप लोग, मैं तो शेयर करूँ या मत करूँ इसे सोच रहा था कि मैंने जैसे एक चीज़ अपनाया था, जैसे व्हाट्सअप को अपनी बिज़नेस का जो मेंबर्स है सबको एक व्हाट्सअप का ग्रुप बना के रख दिया, और उसको क्या है रखा, हर एक अपडेट सामने वाला कांटेक्ट करने से पहले उसको मैंने पहुंचा देता था। लेकिन मेरे सीनियर ने मेरे को मना किया कि देखो व्हाट्सअप बहुत बेकार है, उसको मेंटेन करना बहुत प्रॉब्लम होता है और आगे फ्यूचर में भी प्रॉब्लम होता है। तो इनका बात भी सही है, मैंने उसको गौर नहीं किया उस टाइम, लेकिन आज ऐसे हो गया तो क्या कर सकता हूँ, उसमें कुछ करने का ऑप्शन नहीं। सॉरी दोस्तों, बीच बीच में एक्चुअल कॉल आ रहा था इसलिए मैं रुक गया था। तो उन्होंने बताया तो मैं उस बात को गौर नहीं किया। और आज के डेट में क्या हो गया, मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ तो उसको क्लोज नहीं कर सकता हूँ। तो अभी ज़्यादातर मैंने नया लोगों को कभी उसमें एंट्री डालता हूँ, कभी नहीं। तो इससे क्या होता है एक्चुअल में आपको बताऊँ, बहुत सारे ऐसे फ्रॉड कंपनी ऐसे हैं जो लोग व्हाट्सअप में और फेसबुक में लोगों की कॉन्ट्रैक्ट डिटेल्स निकालते और उन लोगों का एक ग्रुप निकाल देता है, ग्रुप में डाल देते, ऑटोमेटिक नहीं लेके डालते उनको, और डाल के उसमें से ब्लैकमेल यानी कि दूसरा फ्रॉड कंपनी में एंट्री देने के लिए सोचते हैं। और लोग आजकल इतने ये हो गए कि बहुत सारे ऐसे कंपनियां आजकल निकले, मैं कोई कंपनी का नाम नहीं लूँगा, कि ये बहुत गलत चीज़ है। यही बात बोलने से पहले मैं आपको बताता हूँ, जैसे बहुत सारे कंपनियाँ ऐसे हैं, देखिए कि कोई एक कंपनी का नाम लेके बोलेंगे इस कंपनी का बाप इससे अच्छा वाला निकला है, इससे ऐसे बेटर है, वो जैसे दे रहा था इससे बेटर दूंगा। ये देखो कोई कंपनी ऐसे देता नहीं है, अथॉरिटी देता नहीं कि दूसरी कंपनी का नाम लेके अपना प्रमोशन करो, ठीक है दोस्तों। बहुत सारे ऐसे फ्रॉड कंपनी हैं जो लोग आजकल, देखो कोई भी कंपनियाँ XYZ समझ लो, मैंने एक कंपनी खोलता हूँ तो मैं ऐसे अथॉरिटी तो नहीं दूंगा कि किसी लीडर को, किसको के मैनेजर को कि भाई फन्ना कंपनी का स्टाफ को उठाओ, उन लोगों को कंपनी के ख़िलाफ़ एडवाइस दो, ऐसे कोई कंपनी देता नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे कंपनियाँ खोलता है जिसमें झूठ मूठ का बोलेंगे ये करो इतना मिल जाएगा, वो करो इतना मिल जाएगा, आपका पैन कार्ड दो आपका इतना होएगा तो ही सेंड होएगा। ऐसे बहुत आपको नेट पे देखेंगे तो इतने सारे आजकल नेट पे है ऑलरेडी, कि इसके लिए मैं बोलता हूँ सही कंपनी देख के, सही, ऐसे नहीं है हर कंपनी गलत है, ऐसे नहीं है हर कंपनी अच्छे बुरे है। तो कंपनी सही कौन सा है वो देखिए, और एक ग्रुप बनाइए आप लोग। सिंगल आदमी से कुछ काम नहीं होता है। आज मैं भी नेटवर्किंग कर रहा हूँ, ऑलरेडी हमारा टीम है, हम लोग आज 10-11 साल से हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं, हम लोग पूरा टीम के साथ। हम लोग एक आदमी, मैं एक कंपनी में जाऊँ वो एक कंपनी, ऐसे नहीं है। उससे बहुत फ़ायदा होता है दोस्तों, क्योंकि एक कंपनी पे अगर आप लोग 10 जन का एक टीम है, 5 जन का एक टीम है, 20 जन का, 100 जन का, 1000 जन का, जितना जन का, ये टीम कभी तोड़ना नहीं चाहिए। ये टीम एक साथ जाइए और इसमें से एक जन को सीनियर बना के रखिए, एक जन सीनियर होना चाहिए। और वही इंसान जो भी कंपनी आपके सामने आया अपॉर्चुनिटी, उसको आप इंक्वायरी करने के लिए एक इंसान को भेजिए। वो इंक्वायरी करके देखे इस कंपनी कैसे है, क्या है, सही है गलत है, वो देख के इंक्वायरी करके उसके बाद सारे टीम एक साथ उसमें लगे। तो क्या होएगा, वो कंपनी कल अगर खुदा ना खास्ता अगर गलत भी निकला तो आप लोग सारे निकल के दूसरे एक कंपनी शिफ्ट हो सकते हो। आप लोगों को ग्रोथ होगा तो एक साथ सारे जन को ग्रोथ होगा, तो ये बेनिफिट रहता है टीम का। तो इसमें आप लोग चेक करके आप लोगों को जॉइंट होना इम्पोर्टेंट है। रही बात जो व्हाट्सअप के बारे में बताया था, व्हाट्सअप में अगर आप लोग ऐसे रखते हो, मैं तो इसका आप लोगों को पहले ही वाला सलाह नहीं देता हूँ, लेकिन आप लोग अगर स्ट्रिक्टली रह पाते हो तो ठीक है। अगर व्हाट्सअप में बनाते हो तो उसकी सारी चीज़ें, इन्फॉर्मेशन सब ब्लॉक करके रखना चाहिए, क्योंकि सिवाय आपके अलावा दूसरा कोई इसमें कोई मैसेज ना छोड़े। ये सिर्फ आप ही इन्फॉर्मेशन देने के लिए इसको यूज़ करना है, नहीं बनाओ तो अच्छा है, क्योंकि
कोई कोई ऐसे आएंगे आपका वॉलपेपर चेंज कर देंगे, कुछ कर नहीं पाएंगे तो वॉलपेपर में आपका जो डीपी है डीपी का ही उसमें अपना खुद का बैनर लगा के फटक से निकल के चला जाएंगे। मेरा भी व्हाट्सअप में ग्रुप है, आप लोग मिल सकता है प्ले स्टोर में, माई ग्रुप इज़ माई नेटवर्क जो करके मैं ऑलरेडी डाला हुआ है। इसमें भी बहुत सारे लोग आते जाते जो ऐसे फ़नी वीडियो वगैरह उल्टा पल्टा मैसेज करने के लिए आते हैं, तो उन लोगों को कुछ काम नहीं होता है इसमें, तो निकल जाते ऑटोमेटिकली आते जाते। और जो लोग ये फ्रॉड वाले उन लोग आते हैं, उसमें से बाद में क्या करते हैं, जितने लोगों का है उन लोगों का स्क्रीनशॉट लेते हैं, फिर उन लोगों को सबको मैसेज भेजते हैं। तो मेरा फ्रेंड सर्कल में बहुत सारे लोग इस ग्रुप में है, तो उन लोग बोलते हैं अरे ये नंबर से मेरे को ही मैसेज है, वो नंबर से मेरे को ही मैसेज है। मैं बोला हाँ भाई इसमें होता है, तो अननोन नंबर से जितना भी आएगा वो सब फोकस मत करो, ब्लॉक कर देने का। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज़ें बहुत प्रॉब्लम होता है, तो आप लोग चाहे तो आजमा सकते हो, अगर आप उसको हैंडल कर सकते हो तो ठीक है, नहीं तो नहीं। ठीक है दोस्तों, तो ये रहा है आपको नेटवर्किंग का। तो ये इम्पोर्टेंट रहता है आपको, आपका टीम के लिए आप फोकस करना। दूसरी बात, इसमें आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स सामने आएगा। बहुत सारे लोग बोलेंगे इसमें पेमेंट नहीं आता है, ये मैं क्या जॉब छोड़ के इसमें लग जाऊँ, तो फुल टाइम कैसे करूँ। तो एक काम करता हूँ, मेरे ही घर का सारी आईडी डाल देता हूँ, मेरे जितना मेंबर्स है। ये सब गलत, कंपनी को डुबाने का कभी कोई काम नहीं करना है। ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। कोई इन्वेस्टमेंट कंपनी है, कोई प्रोडक्ट बेसिक है, बहुत सारे नेटवर्किंग में बहुत सारे प्रोसेस का आता है। तो इसमें आपको खुद कंपनी का प्रॉफिट देखना है, प्लस खुद का प्रॉफिट देखना है, प्लस आपका डाउनलाइन का भी प्रॉफिट देखना है सबके लिए। जैसे कंपनी ऑफर देता है आप इतना कर जॉइंट हो जाएंगे तो आपको ये बेनिफिट मिलेगा, वो बेनिफिट मिलेगा, ये अवार्ड मिलेगा। ऐसे आपका डाउनलाइन के लिए आप दो ना, आपका डाउनलाइन काम करेगा। झूठ नहीं बोलने का, लेकिन सच। उन लोगों को ज़रूर जो वादा किया वादा निभाना है। पहला नंबर, नेटवर्किंग करने के लिए जो भी लाइफ में अगर आप अमीर बनना चाहते हो, कुछ करना चाहते हो, आपका जो बॉडी लैंग्वेज है, बॉडी लैंग्वेज समझ रहे हो, बोलने का स्टाइल, चलने फिरने का स्टाइल, कपड़ा पहनने का स्टाइल, ये सारी चीज़ें आपको चेंजेस करना पड़ेगा। आप जाएंगे फटे पुराने कपड़े पहन के और सामने वाले को बोलेंगे मेरे पास 1 लाख का बिज़नेस है, देखिए सर जी आपको टाइम मिलेगा तो मैं आपको ये दूँ, प्लान दूँ। सामने वाला बोलेगा ये खुद का ही कपड़े का ये नहीं है, मेरे को क्या प्लान देगा, चल चल बस भाग यहाँ से, मेरे पास टाइम नहीं है। हो गया आपका कल्याण। उसके बाद बोलने के लिए उसको स्टाइल चाहिए, उसको हाथ मिलाइए, उससे बात कीजिए, दोस्ती कीजिए, आहिस्ता आहिस्ता 1 दिन 2 दिन 3 दिन, कुछ पैसे उसके नीचे भी खर्चा कीजिए, उसके सुख दुख में काम आइए। फिर एक मौका आएगा वो ऑटोमेटिकली पूछेगा आपको। अगर आपका नज़दीकी है तो उसको डायरेक्टली मत बताओ, कल आपका बुराई करेगा। आपका अगर 10 लोगों का ये ख़राब कर देगा, बोलेगा ये इसके नत मत लगो, ये ऐसे फालतूगिरी इसमें उसमें, ऐसे वैसे आपका कल्याण कर देगा। तो आप कुछ बन के दिखाओ पहले बाहर के लोगों से, आपका नज़दीकी की नहीं है, जो सर्कल है, आप जो चक्रव्यूह में रहते हो, वो पहचान वाले से मत करो बिज़नेस। आप बिज़नेस, आपका जो प्लान मिला, इस प्लान को आप लीजिए पहला, और उसके बाद आप जाइए बाहर के लोगों के पास जो आपको पहचानता नहीं, उन लोगों से दोस्ती कीजिए, उन लोगों का टीम बनाइए, उसमें से कुछ पैसा कमाइए। उसके बाद अपने लोग देख के ऑटोमेटिक आपका सारी रोज़ का ये देख के आपका ऑटोमेटिकली वो पूछेगा क्या करते हो आप। उसको आपका काम देख के, आपका प्रॉफिट हो रहा है वो सब देख के ऑटोमेटिकली वो एक दिन पूछेगा क्या काम करते हो, मेरे को कुछ काम है, मेरे को बताओ भाई, मेरे को भी कुछ काम दो। ऑटोमेटिक पूछेगा, तब आप बता सकते हो। तब अपने तरीक़ा से, जब वो आपसे दूर भागे तो आप भी उसको कुछ ऐसे करके बता सकते हो कि देखो भाई ऐसे ऐसे प्लान है, आप लोग तो करते नहीं है, विश्वास करेंगे नहीं, देख लो अच्छा लगे तो तब ऑटोमेटिकली वो आएगा। किसी को ना नहीं बोलना है आपको, ये इस इंसान को ना बोलना है कि वो करेगा नहीं, किसी का सर्टिफिकेट आपको देने का नहीं। आप आज सोचोगे वो इंसान पागल है, वो अनपढ़ है, कल देखोगे वो आपका सीनियर बन सकता है। इसके लिए ध्यान रखना है आपको, किसी को कम नहीं समझना है। कोई ना बोला तो उसमें नाराज़ नहीं होना है। आज ना बोला, कल शायद वो बहुत सारे लाखों का बिजनेस ला के दे सकते हैं आपको। ठीक है दोस्तों, तो ये नेटवर्किंग बिजनेस के रिलेटिव में ढेर सारे बातें हैं, लेकिन बोलते बोलते
टाइम बहुत हो जाएगा दोस्तों, आप लोगों को सुनते भी आप लोग बोलेंगे इतना लंबा बकवास कौन सुनेगा। तो कुछ थोड़ा सा पॉइंट है वो बता देता हूँ, बता के आप लोगों को ये करता हूँ। पहला नंबर, आपका मोबाइल नंबर एक फ़िक्स रखना है, 24 आवर्स सर्विस देना है। मोबाइल कभी बंद नहीं रखना है। सामने वाला फ़ोन किया, आप फ़ोन नहीं उठा रहे हो, ये चीज़ बहुत गलत है। हमेशा रिस्पॉन्स देना है, उसका फ़ोन का रिस्पॉन्स देना है सामने वाले का। फ़ोन नहीं उठाएंगे वो गलत मैसेज जाता है। कंटिन्यू फ़ोन उठाने का है, जो भी प्रॉब्लम के लिए उसने फ़ोन किया वो प्रॉब्लम सॉल्व करके देना है। झूठ नहीं बोलना है और सच्चता साफ़ सुथरा के साथ आपको काम करना है। किसी को कम नहीं समझने का, खुद के ऊपर, कंपनी के ऊपर, खुद के सीनियर के ऊपर विश्वास रखना है, साथ साथ भगवान के ऊपर भी विश्वास रखना है। जो भी आपका भगवान, गॉड, अल्लाह, खुदा जो भी रहेंगे उनके ऊपर आपको विश्वास करना है। ये चीज़ों की फोकस करके आप चलेंगे तो आप ऑटोमेटिक बिजनेस में फ़ायदा हो सकता है, लाइफ में अमीर बन भी सकते हो आप। सपना रखना है आपको, ड्रीम, सपना। जैसे मेरा आदर्श इसमें वीडियो में मैंने बताया हुआ है, ड्रीम क्या होता है, सपना क्या होता है। सपने के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हूँ, आप देख सकते हो। और ऐसे ढेर सारे मैंने वीडियो अलग अलग टॉपिक के ऊपर मैंने निकाल के लेके आऊँगा आप लोगों के सामने। तो जैसे एक बिज़नेस मिलता है आपको, तो उसके ऊपर स्टडी करके उसके ऊपर विश्वास करना ज़रूरी है, सीनियर के ऊपर विश्वास करना ज़रूरी है, भगवान के ऊपर विश्वास करना ज़रूरी है, खुद के ऊपर भी विश्वास करना ज़रूरी है। और ईमानदारी, लगन के साथ, फुल टैलेंट के साथ आप मार्केट में उतरना है तो आप बिज़नेस कर सकते हो। और शुरुआत में आप फुल टाइम बिज़नेस मत कीजिए, पार्ट टाइम ही लीजिए। जैसे जैसे 10, 15, 20, 25 हज़ार इनकम आने लगा, आज के डेट में अगर 20,000, 25,000 आपका सैलरी है, कहाँ पे जॉब कर रहे हो, कल अगर नेटवर्किंग में आपने अगर 40, 50,000 आपने अगर सैलरी ला रहे हो, तो आप क्या जॉब करेंगे? आप ऑटोमेटिक छोड़ेंगे, तब आप फुल टाइम कर सकते हो, उसके लिए आपको कोई रुकावट नहीं है। लेकिन स्टार्टिंग पे आप उतर जाएंगे, घर पे बाप बोलेगा पैसा ला के दो, बीवी बच्चे हैं, फैमिली वाले, तो आप फैमिली वाले भाई आप फुल टाइम इससे उतरेंगे तो इसमें कोई बिज़नेस, नेटवर्किंग ऐसे बिज़नेस नहीं है फुल टाइम पर। स्टडिंग पे फुल टाइम उतर जाएंगे, 40-50 हज़ार इनकम देगा, ऐसे हो ही नहीं सकता। अगर कोई देता है तो मैं बोलता हूँ ये बिज़नेस सही नहीं है आपके लिए। बहुत सारे ऐसे है ऑलरेडी, बहुत सारे ऐसे कंपनी बोलते हैं आज उतरो कल से आपका इतना रुपया इनकम चालू हो जाएगा, ऐसे नहीं है। हम तो किसी भी बिज़नेस में बोलता नहीं, कम से कम आपको 2-4 महीना, 6 महीना आपको करना ही है, मेहनत करेंगे तो ही फल मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो मेरे पास ऑलरेडी 2 बिज़नेस है। आप लोगों को अच्छा लगे, अगर चाहिए तो आप इंडिया का कहाँ से भी हो और इंडिया के बाहर भी हो, उसके लिए भी एक बिज़नेस है, और इंडिया के अंदर हो तो कहाँ पे भी हो, आप लोगों के लिए एक बिज़नेस है जो कि 1 लाखों रुपया डेली का कमाने वाला एक बिज़नेस है। और एक साल का 14 महीना टोटल, 1 साल 2 महीने पे आपको 64 लाख कमाने का एक बिज़नेस है। लेकिन उसका भी रूल्स है, अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट्स पे ज़रूर मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो, कमेंट्स पे लिख के। और ऑलरेडी उसका एक वीडियो मैंने छोड़ा हूँ एक और प्लस आप लोगों को चाहिए, आपको कोई भी समस्या हो तो आप लोग बोलिए, और नेक्स्ट वीडियो में मैंने होएगा तो मैं इसके बारे में बिज़नेस, दोनों बिज़नेस के बारे में एक वीडियो में लेके आऊँगा। और लाइफ के ऊपर अगर सक्सेस होना है नेटवर्किंग करके या अदर्स बिज़नेस करके, तो कैसे सक्सेसफुल होना है, उसके लिए क्या क्या करना चाहिए, मेरा लाइफ में मैंने क्या क्या तकलीफ़ें, क्या क्या ये करके मैं आगे बढ़ा हूँ, इस चीज़ का भी आपको चाहिए। या तो मैं फ्यूचर में कैसे, लाइफ में कैसे ये करता हूँ, इसकी भी आपको अगर चाहिए, आप लोगों को अच्छा लगे वीडियो तो आप लोग ज़रूर लाइक कीजिए। और कमेंट्स पे आप लोगों का जो भी प्रॉब्लम, जो भी कुछ रहेगा, आप लोग इसमें लिख के भेज सकते हो। और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। अगर सब्सक्राइब करेंगे और बाजू में लाल कलर का देखो सब्सक्राइब रहता है, उसमें क्लिक कीजिए और एक ऐसे बेल रहेगा, और घंटी को दबा दीजिए, तो आपको नेक्स्ट भी जो भी वीडियो भेजूँगा वो आपके पास ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। और आप लोग, मेरा फेसबुक पेज है उसका भी लिंक नीचे दिया हुआ है, यूट्यूब चैनल का भी लिंक दिया हुआ है, व्हाट्सअप ग्रुप का भी चैनल ये दिया हुआ है, मेरा व्हाट्सअप नंबर। तो आप लोग जो भी है मेरे को लाइक, शेयर, कमेंट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही है। ओके, थैंक यू, बाय।